हेलो एवरीवन, माझी ट्यूटर रे आपनको स्वागत। सो लास्ट वीडियो में पढ़ी एक्सरसाइज 12A वेक्टर्स रो क्वेश्चन नंबर 1 टू क्वेश्चन नंबर 10 जदि देखिनो द डिस्क्रिप्शन रे लिंक थिवो सेटु देखिनियो। ए वीडियो पढ़िबा क्वेश्चन नंबर 11 फर्स्ट बिट हला प्रूव दैट एंड यार फर्स्ट बिट अछि मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इज लेस देन और इक्वल टू मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर प्लस मॉडुलस ऑफ बी वेक्टर स्टेट व्हेन इक्वालिटी विल होल्ड। एंड सेकंड बिट हला मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर इज ग्रेटर देन और इक्वल टू मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर माइनस मॉडुलस ऑफ बी वेक्टर। ଏଇଟା ଆମେ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବା। ତ ମୁଁ ଖାତାରେ କରି ଦେଖି ନେଉଛୁ, ତୁମେ ବି ଖାତା ପେନ୍ ରେଡ଼ି କର। ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ବିଟ୍ ଦିଆହେଇଛି ମଡୁଲସ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମଡୁଲସ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ମଡୁଲସ୍ ଅଫ୍ ବି ଭେକ୍ଟର। ତ ୟାକୁ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବା ହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଡାଇଗ୍ରାମ କରିବା, ଗୋଟେ ତ୍ରିଭୁଜ ହେଲା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ ତ୍ରିଭୁଜଟିଏ ଡାଇଗ୍ରାମ କରିଦେବ ସାଇଡ଼୍ରେ, ଏ ବି ସି ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ବି ସି, ଏ ବି ସି ନେମିଂ କରିଦେବ। ଦେନ୍ ମନେକର ଏଇ ଭେକ୍ଟର ହେଲା ଏ ଭେକ୍ଟର, ଆଉ ଏଇ ଭେକ୍ଟର ମନେକର ବି ଭେକ୍ଟର। ଦେନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ଭେକ୍ଟର ନେବା ଏହାର ଅପୋଜିଟ୍ ଡିରେକ୍ସନରେ, ହେଲା। ଏ ଭେକ୍ଟର ଓ ବି ଭେକ୍ଟର ଗୋଟେ ଡିରେକ୍ସନରେ ଅଛନ୍ତି, ତେବେ ଏମାନଙ୍କର ଅପୋଜିଟ୍ରେ ଗୋଟେ ଭେକ୍ଟର ନେବା। ତେବେ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଭେକ୍ଟର ଏଡିସନରେ ଜାଣିଥିବ, ଯଦି ଦୁଇଟା ଭେକ୍ଟର ସେମ୍ ଡିରେକ୍ସନରେ ଅଛନ୍ତି ତେବେ ଆଉ ତା'ର ଅପୋଜିଟ୍ ଭେକ୍ଟର ହେବ ଏ ଦୁଇଟାକର ଏଡିସନ, ଏ ଦୁଇଟାର ଏଡିସନ୍ ହେବ। ତେବେ ଏଠି ବି ସି ଭେକ୍ଟର ହେବ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର, ତୁମେ ଇଏରେ ଜାଣିଥିବ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଭେକ୍ଟର ଏଡିସନରେ। ଯଦି ଦୁଇଟା ଭେକ୍ଟର୍ସ ଏ ଭେକ୍ଟର ଆଣ୍ଡ ବି ଭେକ୍ଟର ଏଠି ସେମ୍ ଅର୍ଡ଼ର୍ରେ ଅଛନ୍ତି, ତେବେ ତା'ର ଅପୋଜିଟ୍ ଭେକ୍ଟର ହେବ ଏ ଦୁଇଟାର ଏଡିସନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର। ତ ସେଇଟା ଏଠି ଅଛି। ତ ଏଠି ଖାଲି ଲେଖିଦେବ ସଲ୍ୟୁସନ୍ରେ, ଇନ୍ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଏ ବି ସି, ଯାହା ତୁମେ ଡାଇଗ୍ରାମ କରିଛ, ଇନ୍ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଏ ବି ସି ବି ଏ ଭେକ୍ଟର, ବି ଏ ଭେକ୍ଟର ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ ଏ ଭେକ୍ଟର ଆଣ୍ଡ ଏ ସି ଭେକ୍ଟର ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ ବି ଭେକ୍ଟର ଆଣ୍ଡ ବି ସି ଭେକ୍ଟର ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର, ହେଲା। ଯାହା ଡାଇଗ୍ରାମ କରିଛ ଏଠି ଲେଖିଦେବ। ଆଣ୍ଡ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲେଖିବ, ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଜାଣିଥିବ ହାଇସ୍କୁଲ ଲେଭେଲରେ ଯେ ଗୋଟେ ତ୍ରିଭୁଜର ଦୁଇଟା ବାହୁର ସମଷ୍ଟି ତା'ର ତୃତୀୟ ବାହୁଠାରୁ ବୃହତ୍ତମ ହିଁ ହୁଏ। ତ୍ରିଭୁଜର ଦୁଇଟା ବାହୁର ସମଷ୍ଟି ତୃତୀୟ ବାହୁଠାରୁ ବୃହତ୍ତମ ହୁଏ, ସେଇଟାକୁ ଏଠି ଲେଖିଦେବ। ୱି ନୋ ଦେଟ୍ the sum of two sides of a triangle is greater than or equal to the third side ଅଫ୍ ଦ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ। ଏଇଟା ତୁମେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲେଖିଦେବ, ତେବେ ଭଲ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ରାଇଟିଂରେ ତୁମେ ଲେଖିବ, ୱି ନୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ସମ୍ ଅଫ୍ ଟୁ ସାଇଡ୍ସ ଅଫ୍ ଏ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଦ ଥାର୍ଡ ସାଇଡ୍ ଅଫ୍ ଏ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍। ତେବେ ତ୍ରିଭୁଜର ଦୁଇଟା ବାହୁର ସମଷ୍ଟି ତା'ର ତୃତୀୟ ବାହୁଠାରୁ ବୃହତ୍ତମ ହିଁ ହୁଏ। ତେବେ ଏଠି ଫ୍ରମ୍ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଏ ବି ସି ଲେଖିଦେବ, ଏଠି ଫ୍ରମ୍ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଏ ବି ସି, ଏଠି ଦେଖ ଆମେ ଏଡ଼୍ କରିବା ଏ ବି ବାହୁ ପ୍ଲସ୍ ଏ ସି ବାହୁ, ହେଲା। ଏ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ସି ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବି ଏ ବି ସି ହେବ, ବି ସି, କାହିଁକିନା ଏ ବାହୁ ଆଉ ଏ ବାହୁକୁ ମିଶାଇଦେଲେ ଏ ଦୁଇଟାର ଏଡ଼ିସନ୍ ଏ ତୃତୀୟ ବାହୁଠାରୁ ବୃହତ୍ତମ ହିଁ ହେବ। ତ ସେଇଟା ଏଠି ଲେଖିଛେ ଏ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ସି ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବି ସି। ତେବେ ଏ ବି ବାହୁ ହେଲା ଏ ବି, ମାନେ ବି ଏ, ବି ଏ ଭେକ୍ଟର, ଭେକ୍ଟର ଏ ଭେକ୍ଟର। ତେବେ ଏ ବି ବାହୁ ଯାହା ଏ ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍ ତାହା, ତା'ର ମ୍ୟାଗ୍ନିଚ୍ୟୁଡ଼ ତାହା। ତ ଏ ବି ଜାଗାରେ ଲେଖିଦେବ ଏ, ଏ ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍ ପ୍ଲସ୍ ଏ ସି ଜାଗାରେ ଲେଖିଦେବ ବି ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍, ଦେନ୍ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବି ସି। ବି ସି ମାନେ ଏ ବି ସି ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍ ବା ଏହାର ମ୍ୟାଗ୍ନିଚ୍ୟୁଡ଼। ତ ଏଠି ଲେଖିଦେବ ମ୍ୟାଗ୍ନିଚ୍ୟୁଡ଼ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର। ନାଓ ୟାକୁ ଖାଲି ଓଲଟା କରିଦେବ, ୟାକୁ ଇଆଡ଼େ ଆଉ ୟାକୁ ଇଆଡ଼େ ଆଣିଦେବ, ଦେନ୍ ହେବ ଏଇଟା ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ବି ଭେକ୍ଟରର ମଡ଼ୁଲସ୍ ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମଡ଼ୁଲସ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ପ୍ଲସ୍ ମଡ଼ୁଲସ୍ ଅଫ୍ ବି ଭେକ୍ଟର। ଏଇଟା ପ୍ରୁଭ୍ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଥିଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ ବିଟ୍ରେ, ଦେଖ ନା ଏଠି ପ୍ରୁଭ୍ଡ ବୋଲି ଲେଖିଦେବ। ନା ଦେଖିବ ସେକେଣ୍ଡ ବିଟ୍, ସେକେଣ୍ଡ ବିଟ୍ରେ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ମଡ଼ୁଲସ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ମାଇନସ୍ ବି ଭେକ୍ଟର ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମଡ଼ୁଲସ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ମାଇନସ୍ ମଡ଼ୁଲସ୍ ଅଫ୍ ବି ଭେକ୍ଟର। ତ ଏଇଟା ଆମକୁ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ଏହାର ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଡ୍ର କରିବ ସାଇଡ଼୍ରେ, ହେଲା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଟ୍ରାଙ୍ଗଲ୍ ଡ୍ର କରିବ, ଏହାର ନାଁ ଦେଇଦେବ ଏ ବି ସି, ହେଲା। ଏ ବି ସି, ଏ
बी सी मन करो ए सी वेक्टर हैला बी वेक्टर एंड बी सी वेक्टर हैला ए वेक्टर हैला तबे ए सी वेक्टर हैला सॉरी बी सी वेक्टर हैला ए वेक्टर एंड ए सी वेक्टर हैला बी वेक्टर तबे ए सी जदि बी वेक्टर हुए तब सी ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर हो सी ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर हो तबे मन करो ए वेक्टर डायरेक्शन इयाडे तबे ये दुटा को आम जब सेम डायरेक्शन में अच्छा कनसीडर करवा मैंने गोटे अर्डर अच्छा कनसीडर करवा बी सी वेक्टर आउ सी ए वेक्टर तेबे ए वेक्टर रो ये दुटार एडिशन हम एक ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन तो से अनुसार बी सी वेक्टर प्लस सी ए वेक्टर इक्वल्स टू बी ए वेक्टर हम तेबे सी ए वेक्टर माने हला बी माइनस बी वेक्टर तेबे एठी हम ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर बुझी पार्थब ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर हम नाउ एटी लिखदेव इन ट्रायंगल एबीसी इन ट्रायंगल एबीसी बीसी बाहर लेंथ है मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर बीसी रहला ए वेक्टर एंड ए सी रह मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर नाउ बी ए बी ए लेंथ हम मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर तेबे मु लास्ट क्वेश्चन रे कहली फर्स्ट बीट रे जे त्रिभुजर दुटा बाहर समष्टि तार तृतीय बाहर बृहत्तम हुए तबे इटी देखो ए वेक्टर आउ ए वेक्टर गोटे डायरेक्शन रे अछंती ए वेक्टर आउ ए वेक्टर गोटे डायरेक्शन रे अछंती तबे ई बाहु आउ ए बाहु रु मिसै देले सेटा तृतीय बाहु थार बृहत्तम ही हबो दैट इज इट लिखि दबो ए सी प्लस बी ए इज ग्रेटर देन और इक्वल टू बी सी हैला तबे ई दुटा बाहर समष्टि तार तृतीय बाहु थार बृहत्तम हबो तबे ए सी माने हैला मैग्नीट्यूड ऑफ डेसिम प्लस लिखि दबो ए सी माने हैला मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर एंड प्लस बी ए वेक्टर माने मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर एंड ग्रेटर देन इक्वल टू बी सी वेक्टर माने हैला मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर सेटा लिखि दबो एठी नाउ एठी देखो एटा प्लस रे अछि याको एड नले हबो माइनस रे देन एलएचएस रहइबो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर इज ग्रेटर देन इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर माइनस मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर नाउ दिस इज प्रूफ प्रूफ करने को आइला प्रूफ हो गला हैला नाउ 11 नंबर सेकंड बिट देखो बी बी बिट हैला फर्स्ट बिट ए थिला प्रूफ दैट और सेकंड बिट हैला बी हैला व्हाट इज द ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेशन ऑफ द रिलेशन मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर माइनस मॉडुलस ऑफ बी वेक्टर तबे एटा क्वेश्चन भूल थिला ताको रेक्टिफाई करी लिखि दे छी तमर भी भूल थिबो देन रेक्टिफाई करो हैला तबे यार क्वेश्चन है व्हाट इज द ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेशन ऑफ द रिलेशन दैट इज मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर तबे एक देखो एटा हमको प्रूव करबे पड़ो तब तार ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेशन खाली इटे लिखबे पड़ो हैला मु खातर करी देखे दउछ 11 रो सेकंड बिट बी को प्रूव करके हेले फर्स्ट लिखबो इठी कंसीडर गोटे पैरेललोग्राम इठी ड्रॉ करबे पड़ो कंसीडर ए पैरेललोग्राम गिवन इन बिलो फिगर लिखिदेव गिवन इन बिलो फिगर तब ये डायग्राम कर गोटे पैरेललोग्राम तुम स्केल कि भलसे डायग्राम कर गोटे डायग्राम ने बी सी डी पैरेललोग्राम है ए बी सी डी तेज ए दीटार दुटार कर्ण थी दुटार डायगोनल डायगोनल भी ड्रॉ करदेव मनकर ए वेक्टर हैला ए वेक्टर आउ एटा मन करा जदि बी वेक्टर हुए तबे ए वेक्टर कोन हबो ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर तबे ठीक से भली जदि एटा जदि ए वेक्टर होची देन एटा मते ए वेक्टर हबो आउ इयर ऑपोजिट नबा बी वेक्टर डायरेक्शन जदि इयाडे अछि आउ इयर डायरेक्शन जदि इयाडे अछि तबे ई हबो केते माइनस बी वेक्टर हबो माइनस बी वेक्टर नाउ तबे ये जो जदि बी वेक्टर होछि देन ये तार अपोजिट डायरेक्शन रे छै तबे माइनस बी वेक्टर हे छै नाउ ई वेक्टर आ वेक्टर गोटे डायरेक्शन रे छथि नाउ जदि ए वेक्टर हमें ड्रॉ ए वेक्टर जदि बाहर करबा एक टू ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन तबे ए दुटा वेक्टर जदि गोटे ऑर्डर रे छथि तबे ए वेक्टर हबो ए दुटा एडिशन दैट इज ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर तबे एथि जणा पडला गोटे पैरेललोग्राम रे दुटा वेक्टर मानकर ए वेक्टर आ बी वेक्टर जदि गोटे अर्डर में अच्छा तेबे ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर एंड ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर होती
এই প্যারালালগ্রামর দুইটা ডায়াগোনাল দুইটা কর্ণ হেলা তো খালি এটি আমি সেটা হি লিখে দেবা তার জিওমেট্রিক্যাল রেগুলারাইজেশন তো এটি হেড রাইট কি যদি চিনি পারলে মু কই দউছি তুমি শুনিকি লিখি পারো কনসিডার এ প্যারালালগ্রাম গিভেন ইন বিলো ফিগার হেলা এ বি সি ডি গোটে প্যারালগ্রাম এটি ড্র করেছি তুমি স্কেল পকাই ভালসে টাণিব তারপরে তার সিগনিফিকেসন তলে লিখি দেব দ্য প্যারালালগ্রাম law is if a vector plus b vector is one diagonal then another diagonal will be ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर है ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर हम जदि गोटे डायगोनल ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर हुए देन आउ गोटे डायगोनल ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर हम यहाँ तरह जियोमेट्रिकल सिग्निफिकेशन तेज व्वेन इक्वालिटी विल होल्ड है इक्वालिटी के होल्ड हम से लिखिदेव इफ द पैरेललोग्राम इज ए रेक्टांगल then a vector plus b vector is equal to a vector minus b vector jodi sei parallelogram gote gote jodi rectangle gote aayachitra heithibo then tara karna dui paraspara saman hebe to seta lekha aichi jete bele parallelogram gote rectangle heithibo gote aayachitra heithibo then sete bele a vector plus b vector is equal to a vector minus b vector hobo hala to eta hoti tara geometrical significance question number 11 second bit p and question number 12 dekho find the magnitude of the vector pq its color components and the component vector along the coordinate axis if p and q have the coordinates hala yara tinta bit diya hai chi tinta bit re tinta coordinate diya hai chi pq hala tabe ei coordinate manan kare am pq vector bahar kariba find the magnitude of the vector pq bula ko hai chi तेज पी क्यू बाहर कला यार मैग्नीट्यूड तार स्कलर कंपोनेंट तार वेक्टर कंपोनेंट बाहर करवा है तो ये मुझ फर्स्ट बिट सेकेंड बिट अच्छे तुम फर्स्ट बिट सेकेंड बिट कर थर्ड बिट करके देखे दूसरी है थर्ड बिट कला तुम बाकी सब क्वेश्चन सेकेंड बिट से फर्स्ट बिट तुम निजे कर सेकेंड थर्ड बिट मुझ खादर करके देखे दूसरी तो देख क्वेश्चन नंबर 12 थर्ड बिट पॉइंट देखिए पी आउ क्यू पी रानांक है 1, 4, -3 आउ क्यू रानांक है 2, -2, -1 तो फर्स्ट आम पी क्यू भेक्टर बाहर करवा है पी क्यू भेक्टर बाहर करवा मैंने कौन क्यू माइनस पी करवा क्यू माइनस पी तेज क्यू रानांक है 2, -2, -1, -p है क्यू माइनस पी दैट इज पी कोऑर्डिनेट है 1, 4, -3 तापर या खाली सिंप्लीफाई करदेव 2, -1 तार करेस्पंडिंग कोऑर्डिनेट ही ये माइनस कर 2, -1 हम 1 देन -2 ये -4 -2, -4 हम के -6 कमा दे देन -1 ये जो माइनस भितर मल्टीप्लाई हम देन कौन हम यहाँ प्लस ते -1, +3 दैट इज +2 हो नाउ 1, -6, 2 तेज यहाँ है पी टू तेज पी क्यू वेक्टर हम 1 i कैप दैट इज ओनली i कैप -6 j कैप प्लस 2 k कैप है तार वेक्टर फॉर्म तो ये लिखिदेव देयरफोर द स्कलर कंपोनेंट बाहर करने को स्कलर कंपोनेंट ऑफ पी क्यू स्कलर कंपोनेंट ऑफ पी क्यू वेक्टर है कैसे स्कलर कंपोनेंट माने खाली नंबर्स बाहर थोड़ा दैट इज 1, -6, 2 लिखिदेव 1, -6, 2 है यहाँ हूँ स्कलर कंपोनेंट तापर यार मैग्नीट्यूड बाहर करवा है पी क्यू मैग्नीट्यूड नेक्स्ट स्टेप पी क्यू मैग्नीट्यूड तो पी क्यू मैग्नीट्यूड बाहर करेंगे मैंने कौन ये देख यार डिरेक्शन रेशियो मान स्क्वायर रूट बाहर कर तेज ये आई कैप मैंने 1 स्क्वायर एंड -6 अच्छी दैट इज प्लस -6 स्क्वायर प्लस ये 2 स्क्वायर है यहाँ स्क्वायर रूट तेज ये कौन हम एम खाली सिंप्लीफाई करदेव 1 स्क्वायर 1, 6 स्क्वायर 36 एंड 2 स्क्वायर है कैसे 4 नाउ तेज ये देख या सिंप्लीफाई कले कौन हम 1 + 4 के 5, 5 + 36 = 41
तो यहाँ हूँ पी क्यूरो मैग्निच्यूड है तापर ये लिखिदेव देयर फोर द मैग्निच्यूड ऑफ पी क्यू वेक्टर इज इक्वल टू लिखिदेव ये स्क्वायर रूट ऑफ 41 नाउ पी क्यू वेक्टर है आई कैप माइनस 6 जे कैप प्लस 2 कैप तेरे तार कलर कंपोनेंट बाहर कले नाउ कंपोनेंट वेक्टर बाहर करा पड़ो तो इट लिखिदेव द कंपोनेंट वेक्टर द कंपोनेंट वेक्टर ऑफ पी क्यू है कंपोनेंट वेक्टर ऑफ पी क्यू लिखिदेव ये आई कैप कमा देगी माइनस 6 जे कैप कमा देगी 2 कैप है 2 के कैप यहाँ कमा देखिए लिखिदेव यहाँ हूँ तार वेक्टर कंपोनेंट और कंपोनेंट वेक्टर यहाँ हूँ तार मैग्नीट्यूड तापर ये है तार कलर कंपोनेंट है तेरे क्वेश्चन नंबर सेकंड बिट आउ फर्स्ट बिट तुम निजे करा मुझे थर्ड बिट करदेली सो ये भिडियो देखिए नेक्स्ट भिडियो क्वेश्चन नंबर 13 एंड क्वेश्चन नंबर 14 करवा भिडियो किसी नॉलेज मिल पारे देन भिडियो को लाइक एंड कमेंट करके भूल है थैंक यू।